ट्रेवलिंग पंप है, ये इसकी इसमें शाफ्ट है, और ये वाल्व ब्लॉक है, ये नीचे स्वास्थ्य प्लेट है। इसको ट्रेवलिंग पंप को ओवरऑल कर रहे हैं, ठीक है। और ये यहाँ से खोला है, इंजन में ये लगा होता है ट्रेवलिंग पंप, इसको ओवरऑल कर रहे हैं। इसका ये स्वास्थ्य प्लेट वाल्व ब्लॉक खत्म हो गया, इसको हम नया डालेंगे, ठीक है जी। ये GLG है 660, ठीक है गाइस, ओके, शुक्रिया।